नमस्कार। नमस्कार। क्या हाल है सर? बहुत अच्छे। सर ये आज हमारा ट्रिप का लास्ट यानी कि अंदोए का लंच है। हम ब्रह्मपुत्र नदी के सामने में है। यहाँ ये नदी के सामने में बैठकर लंच करना आप लोगों का कैसा लग रहा है? बहुत अच्छा लग रहा है। ये आज की लंच कैसा है, खाना कैसा है? बहुत अच्छा है। क्या इसमें से सबसे अच्छा कौन है खाना में से? परोठा है या आलू का सब्जी देख रहा हूँ मैं। सब कुछ चीज अच्छा है। एवरीथिंग इज फाइन। कुछ अच्छा है, खाली